तो जी, लोग बहुत सारे आए लोग बहुत सारे आए, मगर ये भी है कि लोगों को ये नहीं पता है कि हमने भी ये खुद बचपन से देखा। मतलब इतना शरीफ तो नहीं हूँ, शरीफ हूँ मगर इतना शरीफ तो नहीं हूँ कि ये भी मैंने अपना बाबा के साथ भी देखा। बहुत सारे लोग घर में होते थे, उनके आसपास, उनके करीब, सुबह से रात तक 2 बजे तक 3 बजे तक लोग उनको छोड़ते नहीं थे, सोने नहीं देते थे। फिर जब उसका शहादत हुआ तो सब गायब हो गए, सब नहीं मगर बहुत सारे गायब हो गए। And as a child that was very traumatic to see your house full and suddenly not only is your father gone but his friends are gone too. I mean, did they die too? No, they just picked up ship, got scared, spooked, left, used him like you said. So I can't control necessarily everything, but I can keep my wits about me.